So we move forward as we have discussed the insert, update and delete anomalies. And here you can see the examples as well. In this slide, you can see the example. Here you can see a table that is called, let's assume the table, the name of the table is employee department, where we have the e-name, SSN, birth date, address, the number, DNAME. So what we did is we put all the information in the single table. That is not recommended. So here what is happening, because D number, D name is dependent on D number, not on directly on the SSN number. So that will create again, that will create an anomaly. Later on, you can see that anomaly will be created. Similarly, in the employee project table, where the primary key is SSN and P number, we have hours, E name, P name and P location. So here the concept of functional dependency comes into play. What is functional dependency? The functional dependency, always remember, exists among the attributes. Exist among the attributes. Let's suppose, take the table employee department. Here there are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 attributes. One attribute is a key, that is SSN, because it is underlined. And all other attributes are in this table are termed as non-key attributes. So one is the key attribute, all others are the non-key. And what about the employee project table? You can see the primary key, which is SSN and P number, both are underlined. So it's a combinational primary key. But hours, E name, P name, and P location are the non-key attributes. So whenever we check the dependency among the attributes, that is termed as functional dependency. For example, let's take an example. SSN, that is the employee SSN number by which an employee can be identified. So if you have the SSN, you have the name. Agree? If you have a student number, student ID, a seat number, we have the student name. So it means that ename is functionally dependent on SSN. Or in other words, you can say that SSN determines ename. It is true. Similarly, the birth date, SSN determines the birth date. It is true, but SSN cannot determine the DNAME, because DNAME is determined by D number. DNAME is determined by D number. So here DNAME is not dependent on SSN. So it means DNAME is not functionally dependent on SSN. Now let's come over here. Now what is the key? Now here, what is the key? So the key is SSN and P number, combinational primary key. So here the P name is only dependent on P number, not on both the attributes. It only depends on P number. E name only depends on SSN, not on both the things. So that is the way by which we can identify the functional dependency. But ours is functionally dependent on both the attributes. That is called the dependency which exists. But other dependencies which exist over here is that SSN determines ename, P number determines P name, and also P location. So that is the way by which we can have we can determine the dependencies which exist in the relation so that we can apply the normal forms. So here you can see the tables so that you can understand the concept of redundancy. Ename, SSN, B date, address, D number. Let's suppose Smith is in 5. So it is research. The same manager SSN comes over here. Wong also works in 5. So same research. And so it means that information is repeating over here. You see research, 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 research. 4 times it is repeating because we only have 8 records. But let's suppose if I have 8 million records. So it means that information is going to be repeated. That cannot be put in the single table. So here that will create an anomaly in the relation. As we have discussed about insertion, deletion and other anomalies. So here you can see another table about employee project. Here you can see
that the names are appearing again and again. Smith and John B., Smith and John B., again and again. Wong and Franklin, Wong and Franklin, because that table is built with the wrong design. Similarly, you can see the redundancy over here. So we have to, if we have these kinds of redundancies in the table, it is the indicator that your design is not appropriate. It means your design may have all kinds of anomalies and you have to remove those anomalies. Now, guideline 2, design a schema that does not suffer from the insertion deletion anomaly. Kya kare? If there are any anomalies present, then note them so that applications can be made to make them into account. So it means once you understand the concept of anomalies, then you go for resolving it. Guideline number 3. Relation should be designed such that their tuples will have as few null values as possible. Achha, in database, relational database model, we have discussed earlier on about the properties of the relation and all other things. There it is allowed that you may have a null value. You can also allow an attribute a null value. Okay. So there is no problem with that. But if you unnecessarily allow the null values in the attributes, then it will create problems later on when we build the design, because there is one issue with the null values. Because the null values, whenever combined with other values, they will not create, you know, the, it will also create null values. And when we join different tables together again, then we have the problem. Number 4, attribute that are null frequently could be placed in a separate relation. So agar bahut sari values null hai, to it is better to put it in the separate relation. Do not put it in the same. Because reasons kya hai null ke? Attributes not applicable or invalid, kyunki usme value nahi hai. Null value aap leke chal rahe hain, to fir aap usko relate nahi kar sakte. Dependency nahi nikal sakte na. Dekhe, main aapke seat number se aapka naam nikal lunga, lekin agar aapka naam null wahan pe aa gaya, तो वो null value को seat number indicate नहीं करेगा ना. Attribute value unknown, यानी इसका मतलब है मुझे पता ही नहीं है. Value known to exist but unavailable. तो ये वो reasons हैं जिनकी वजह से हम क्या करते हैं, null को include करते हैं. But unnecessarily हम null values को ना indicate करें या ना अपने attributes में assign करें, और जहां not null है उसे indicate करें कि ये not null है, ताकि हम उनको handle कर सकें. ठीक है, ये था गाइडलाइन नंबर 3. आगे चलते हैं गाइडलाइन नंबर 4. द रिलेशन शुड बी डिजाइन टू सेटिस्फाई द लॉसलेस जॉइन कंडीशन. जॉइन पढ़ा है आपने, जॉइन क्या होता है, जॉइन एग्जिस्ट व्हेन, जॉइन कब एग्जिस्ट करता है, आपने एसक्यूएल में पढ़ा है. जॉइन जब एग्जिस्ट करता है कि जब दो या दो से ज्यादा रिलेशन को आप कंबाइंड करके कोई क्वेरी जनरेट करते हैं. ऑलवेज रिमेंबर, वेन एवर you want to have a query where two or more relations are involved, then you have to use a join. And whenever you use a join, normally you use a join condition. Let's suppose at the end of the query you say like employee.dptno is equal to dpt.dptno. What are you doing? Now it means that you are using the condition of equi join and then you generate the query. So whenever we use join, so we have to write the query in that matter. Join means whenever you have a query involving two or more relations. The relation should be designed to satisfy the lossless join. So join ka ek concept kya hai? Ki whenever we join, no information should be lost. Ye na ho ki maine employee aur department ka join karaya to kuch employee ki information aayi nahi. Acha wo kyun nahi aayi? इसलिए कि लेट सपोज वो किसी डिपार्टमेंट में रेफर ही नहीं थे, तो वो एम्प्लॉय का डेटा ही गायब हो गया. नहीं होना चाहिए. जब भी हम ज्वाइन लें तो हमें तमाम जो रिलेशनशिप्स हैं वो बिल्ट होनी चाहिए और कोई डेटा लॉस नहीं होना चाहिए. दैट इज व्हाई वी कॉल इट लॉसलेस ज्वाइन कंडीशन. तो ऐसी कंडीशन अप्लाई करें जिससे वो लॉस ना हो उस ज्वाइन के अंदर. और वो और दूसरा होता है नो सुपीरियर ट्यूपल शुड बी जनरेटेड बाय डूइंग अ नेचुरल ज्वाइन ऑफ एनी रिलेशन. और बार दफा क्या होता है, अननेसेसरी ट्यूपल्स क्रिएट हो जाते हैं ज्वाइन से, या रिपीटिंग ट्यूपल्स क्रिएट हो जाते हैं, क्योंकि वो हर एम्प्लॉय का रिलेशन हर चीज से बना देगा.
एम्प्लॉय का रिलेशन हर चीज से ना बनाया जाए, सिर्फ उस एंटिटी से बनाया जाए जिससे उसका ताल्लुक है। तो अगर ये कंडीशन हम नहीं लगाएंगे तो सुपीरियर ट्यूपल, यानी आप यूं समझ लें वो ट्यूपल जिनकी जरूरत नहीं है, एक्स्ट्रा ट्यूपल्स वो हम जनरेट करेंगे या रिपीटिंग ट्यूपल्स हम जनरेट करते हैं, तो इससे भी प्रॉब्लम आती है। तो जब भी हम लॉसलेस ज्वाइन की कंडीशन नहीं लगाएंगे या तो इसीलिए जब भी हम ज्वाइन करते हैं कंडीशन लगाते हैं। और अगर मैं कंडीशन ना लगाऊं, लेट सपोज मैं आपसे कहूं कि आप दो रिलेशन में कोई कंडीशन ना लगाएं और आप एक क्वेरी लिख दें, तो फिर क्या होगा, हर हर रिकॉर्ड का दूसरे रिकॉर्ड से रिलेशनशिप क्रिएट हो जाएगा। जैसे तुम लोगों ने सेट थ्योरी में पढ़ा होगा क्रॉस प्रोडक्ट, क्रॉस प्रोडक्ट में क्या होता था याद है, दो सेट्स हैं, एक में पांच एलिमेंट्स हैं, दूसरे में लेट सपोज नौ एलिमेंट्स हैं। अगर इन दोनों सेट्स का हम क्रॉस लेते थे तो क्या होता था, एवरी एलिमेंट इज कंबाइंड विद द अदर एलिमेंट्स, तो पेयर बनना शुरू हो जाते थे। तो अगर इसमें पांच मेंबर्स हैं उसमें नौ हैं, तो जो क्रॉस प्रोडक्ट का टेबल निकलेगा उसमें 45 रिकॉर्ड आ जाएंगे और सारे कॉम्बिनेशन आ जाएंगे। तो इसका मतलब है यहाँ तो कोई कंडीशन लगी नहीं, आपने वो सारी वैल्यू जनरेट करवा दी, तो वो सारी वैल्यूज की तो जरूरत ही नहीं है। सो व्हाट यू कैन डू इज, अगर इन दोनों के दरमियान हम ज्वाइन कंडीशंस को इन्फोर्स कर दें, और तो वो लॉसलेस ज्वाइन कंडीशन की वजह से वो लॉस भी नहीं होगा, वो रिक्वायर्ड डेटा हमें मिल जाएगा। जैसे नॉर्मली यू डू व्हेन यू राइट एसक्यूएल क्वेरीज, तो जब आप एसक्यूएल क्वेरीज लिख रहे होते हैं तो आप ये काम कर रहे होते हैं। दैट इज द गाइडलाइन, अनदर गाइडलाइन। सो देयर आर टू इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ डीकंपोजिशंस। अच्छा, अभी मैंने एक बात की थी कि डीकम्पोजिशन किसको बोलते हैं, कंपोजिशन बोलते हैं बिल्ड करने को, डीकम्पोजिशन बोलते हैं अनबिल्ड करने को, ब्रेक करने को। तो जब भी हम किसी चीज को बिल्ड करेंगे या अनबिल्ड करेंगे तो क्या होना चाहिए, तो पहली चीज क्या है कि लॉसलेसनेस होनी चाहिए ना ज्वाइन में। भाई मिसाल के तौर पर मेरे पास 50 स्टूडेंट्स एक सेक्शन में है और 40 एक में थे, मैंने दोनों को कंबाइन कर दिया, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, दोनों के रिकॉर्ड्स को कंबाइन कर दिया, तो मेरे पास 90 रिकॉर्ड्स होने चाहिए ना। अब मैंने दोबारा ब्रेक कर दिया उनको 40-50 में, तो फिर 40 उसमें होने चाहिए, 50 इसमें होने चाहिए, ये तो नहीं होगा ना। दोबारा ब्रेक किया तो इधर 30 है और उधर 40 है, तो ये तो नहीं हो सकता ना। तो जब भी हम कंपोज करते हैं या हम डीकम्पोज करते हैं तो हमेशा याद रखें लॉसलेसनेस की जो कंडीशन है वो होनी चाहिए, नंबर वन। नंबर टू, प्रिजर्वेशन ऑफ फंक्शनल डिपेंडेंसी कभी चेंज नहीं होती। मसलन एग्जाम्पल ले लेते हैं, मसलन मैं आपके स्टूडेंट्स के डेटा को अपने डिपार्टमेंट में किसी भी टेबल में उठा के ले जाऊं, कहीं भी ले जाऊं, उसको ब्रेक कर दूं टेबल को आपके, तो कहीं भी ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना कि एक जगह आपका सीट नंबर से आप कॉल हो रहे हैं और दूसरी जगह आप अपने सीट नंबर से कॉल ही नहीं हो रहे। तो यार ये तो इसका मतलब है कि मैंने फंक्शनल डिपेंडेंसी को प्रिजर्व ही नहीं किया। फंक्शनल डिपेंडेंसी स्टेट्स दैट one attribute determines the value of another attribute. So if x determines y, and let's suppose x is your seat number and y is your name, then it will be forever. When मैं चाहे relation को break करूं, चाहे मैं relation को जो है ना एक करूं, make और break दोनों cases में functional dependency preserve होनी चाहिए। ये ना हो कि functional dependency की definition ही बदल दी आपने, ठीक है। ये चीज है इस वाले। अब आ जाए फंक्शनल डिपेंडेंसी जिसका मैं बार बार जिक्र कर रहा था, दैट इज नॉर्मली रेफर्ड एज FD, फंक्शनल डिपेंडेंसी, आर यूज्ड टू स्पेसिफाई फॉर्मल मेजर्स ऑफ गुडनेस ऑफ रिलेशन डिजाइन। तो आप यूं समझ लें इफ यू वांट टू चेक द गुडनेस ऑफ द डिजाइन, यू कैन सी द फंक्शनल डिपेंडेंसी FD वैल्यूज। And keys are used to define normal form for relations. और उन्हीं keys के जरिए what you do is you have to define the normal forms. Normal forms क्या होती हैं? Recall it again. अभी हमने discuss नहीं किए हैं. It is coming in the next slide. Normal forms are basically first normal form, second normal form, third normal form, BCNF bicot normal form, and then fourth normal form, fifth normal form. These are called the normal forms. तो याद रखिएगा, whenever we apply the normalization process, every relation should be in first normal form, should follow the condition of the first normal form or the definition of the first normal form, second normal form, third normal form. Every definition has its own conditions. So we have to see that whether that relation
होल्ड दैट कंडीशन और नॉट, तो ये जरूरी नहीं है, हो सकता है रिलेशन सेकेंड नॉर्मल फॉर्म की कंडीशन को होल्ड करे लेकिन थर्ड की ना कर रहा हो, तो फिर आप थर्ड को अप्लाई करेंगे, हो सकता है वो थर्ड को कर रहा हो बीसीएनएफ को ना कर रहा हो तो फिर आप बीसीएनएफ अप्लाई करेंगे, हो सकता है वो बीसीएनएफ तक कर रहा हो फोर्थ को नहीं कर रहा, फोर्थ को वायलेट कर रहा है फिर आप फोर्थ अप्लाई करेंगे, दैट इज द वे यू प्रोसीड, दैट इज द वे यू प्रोसीड. देन आर कंस्ट्रेंट्स दैट आर डराइव्ड फ्रॉम द मीनिंग एंड इंटर रिलेशनशिप ऑफ द डेटा एट्रीब्यूट, और वो जो कंस्ट्रेंट जो कंडीशन है क्या उनसे हमें मिल रही है या नहीं, that is the concept of functional dependency. And now please focus at the end of the slide, there is a definition of functional dependency, and that definition says that a set of attributes x functionally determines a set of attributes y if the value of x determines a unique value for y. So I'm employee ka number hamesha, jaise mera employee number hai agar mera university mein, तो वो हमेशा मुझे आइडेंटिफाई करेगा जो कि नदीम महमूद है. ऐसा नहीं हो सकता कि वो एक दफा नदीम महमूद को मेरा नंबर से डिटरमिन हो रहा हो, दूसरी दफा फरहान अहमद सिद्दीकी साहब डिटरमिन हो रहे हो, तीसरी दफा जो है वो सईद साहब डिटरमिन हो रहे हो, ऐसा नहीं हो सकता भाई, या कोई और टीचर एक ही वैल्यू. इसी तरह से लेट सपोज सीट नंबर से हम डिटरमिन कर रहे हैं तो भाई एक ही स्टूडेंट डिटरमिन होगा ना, यूनिक वैल्यू है ना एक जो उसके साथ गिवन है. सिमिलरली अगर मैं किसी स्टोर पे हूँ तो और मैंने एक आइटम नंबर आइटम आईडी या आइटम नंबर असाइन किया हुआ है किसी आइटम को, तो वो उसी से कॉल होगा ना. जैसे हम प्राइसिंग के लिए जाते हैं काउंटर पे तो वो क्या करता है स्कैन करता है, तो हर कोड के अगेंस्ट एक ही प्रोडक्ट होगी ना, अगर एक कोड के अगेंस्ट एक से ज्यादा प्रोडक्ट होंगी इसका मतलब ये है कि वो यूनिक वैल्यू को डिटर्मिन नहीं कर रहा. तो अगर तो वो यूनिक वैल्यू को डिटर्मिन कर रहा है तो इसका मतलब है कि फंक्शनल डिपेंडेंसी एग्जिस्ट करती है. ठीक है, जैसे डिपार्टमेंट नंबर से डिपार्टमेंट नेम, employee number से employee name, seat number से student name, item number से item name. तो ये जो है basically that is the concept of the set of attributes x functionally determines the set of attributes y if the value of x determines the unique value for y. ठीक है, okay. Now technically how we can do it? Descriptive way में मैंने define कर दिया था, अब जरा technical words में define कर देते हैं. टेक्निकल वे में डिफाइन कर देता हूँ कि टेक्निकल वे में इसको अगर डिफाइन करो तो इसको लिखते कैसे, हाउ वी राइट इट, वी राइट इट x implies y, x एरो y, x एरो y means x is functionally dependent, it means x determines y, x इसको लिखते कैसे, x एरो y, x क्या है एक एट्रीब्यूट, वाई क्या है, वाई क्या है एक एट्रीब्यूट. ठीक है, और यहां हो क्या रहा है इसको, इसका मतलब क्या है लिखने का, इसका मतलब है कि एक्स फंक्शनली डिटरमिन्स वाई, और इसको उल्टा पढ़ लूं तो कैसे पढ़ सकते हैं, वाई इज फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन एक्स. लेट सपोज एक्स हियर इज द स्टूडेंट सीट नंबर and y here is names, student names, so seat number determines the name, so that holds when two tuples have the same value for x and they must have the same value for y. For any two tuples t1 and t2 in any relation instance r, kab true hoga, if t1x is equal to t2x then t1y is equal to t2y. to koi bhi do tuples utha le aap किसी भी रिलेशन में, तो अगर ऐसा है और वही एक्स वहां पे डिफाइन हुआ है तो वही वाई होना चाहिए ना, सेम वाई होना चाहिए. ठीक है, मसलन मसलन मैं आपको एक टेबल में दिखाता हूं, पीछे हम देख कर आ रहे थे जी. मसलन ये देखो, ये एसएसएन है ना यहाँ पे, तो जब भी ये एसएसएन आएगा अगर इस ट्यूपल में दो दफा आ रहा है, कोई ऐसा हम पिक कर लेते हैं जो दो दफा आ रहा हो. ठीक है, लेट सपोज इसमें से कौन सी वैल्यू है जो दो दफा आ रही है, कोई ऐसी आ रही है नहीं, एक ही आ रही है. अच्छा इसमें तो एक ही होगी, इसमें देख लो कोई दो दफा वैल्यू आ रही है, ये वाली देखें आप दो दफा आ रही है, तो जब जब ये वैल्यू आएगी तो स्मिथ का नाम ही आएगा, जब ये वैल्यू आएगी तो स्मिथ का नाम ही आएगा. तो ये टी वन एक्स हो गया, ये टी टू एक्स हो गया, तो दोनों एक ही वैल्यू दिखा रहे हैं और दोनों का जो आउटपुट है वो भी एक ही वैल्यू दिखा रहा है, तो वाई साइड पे भी एक ही वैल्यू एग्जिस्ट करती है. ये मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ.
अदरवाइज डेफिनेशन क्लियर है, ठीक है, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं. अच्छा, इफ एक्स फंक्शनली डिटरमिन्स वाई इज ट्रू, इट डज नॉट मीन दैट वाई फंक्शनली वाई एरो एक्स इज ऑल्सो ट्रू. याद रखिएगा, वाई एरो एक्स इज अ डिफरेंट थिंग. ये जरूरी नहीं है कि एक्स एरो वाई होल्ड करेगा तो वाई एरो एक्स भी या वाई फंक्शन ये ट्रू. अलग अलग कंडीशन है, इनको अलग अलग चेक करना है, ठीक है. जब हम इसको चेक करेंगे टेबल में तो अलग अलग चेक करेंगे. नाउ यू कैन सी द एग्जांपल्स. एसएसएन एरो ई नेम ट्रू है, ऐसा हो सकता है, बिल्कुल सही है. पी नंबर से पी नेम भी डिटरमिन कर सकते हैं और पी लोकेशन, इसलिए दोनों लिख दिए हमने यहाँ पे. और सिमिलरली जो एक और टेबल हमने बनाया था उसमें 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 एसएसएन और पी नंबर से आवर को डिटरमिन कर रहे हैं. क्यों? बिकॉज आवर इज नॉट डिपेंडेंट ऑन ईदर एसएसएन और पी नंबर, क्योंकि मुझे मालूम होना चाहिए ना कौन सा एम्प्लॉय कौन से प्रोजेक्ट में, इसलिए कि एम्प्लॉय एक से ज्यादा प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं. तो अगर उसने प्रोजेक्ट पी वन में 2 घंटे काम किया तो प्रोजेक्ट पी टू में 6 घंटे काम किया, तो ये दोनों चीजें मिलकर पता चलेंगी कि एम्प्लॉय नंबर विच प्रोजेक्ट एंड देन वी कैन डिटरमिन द आवर्स. सो आवर्स कैन नॉट बी डिटरमिंड बाय ईदर पी नंबर और SSN. उसका मतलब है दो एट्रीब्यूट के कॉम्बिनेशन से हम आवर को डिटरमिन कर रहे हैं, तो ये भी ट्रू है, ये भी फंक्शनल डिपेंडेंसी है, इसको हम इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं. ओके, एग्जांपल ऑफ एफडी कंस्ट्रेंट्स आगे इसको भी छोड़ देता हूं, यहां जरूरत नहीं है, हम आगे चल जाते हैं. काफी चीजें मैंने एक्सप्लेन कर दी हैं, ये आप इस पे आ जाएं. एक रिलेशन है जिसका नाम है टीच रिलेशन. नोट दैट द गिवन स्टेट ऑफ टीच रिलेशन वी कैन से दैट एफडी टीच एम्प्लॉई कोर्स में एग्जिस्ट. मान लेते हैं कि टीच टेक्स्ट एम्प्लॉई कोर्स में एग्जिस्ट, हाउएवर द एफडी टीचर एम्प्लॉई कोर्स एंड टीचर एम्प्लॉई टेक्स एंड को आर रूल्ड आउट. तो एक एक करके चेक कर लो. पहले किसको चेक करते हैं? हम चेक करते हैं टेक्स एम्प्लॉई कोर्स. टेक्स एम्प्लॉई कोर्स टेक्स ये रहा, कोर्स ये रहा. तो आप टेक्स में एक्स वैल्यू ले लें, ठीक है, टेक्स में एक्स वैल्यू ले लें कोई भी. जैसे आपने ले ली बटरैम, तो बटरैम से आप क्या कर सकते हैं, ये डिटरमिन कर सकते हैं कि वो डेटा स्ट्रक्चर पढ़ाएगा. जहां भी बटरैम का टेक्स्ट आएगा इसका मतलब है कोर्स क्या होगा, डेटा स्ट्रक्चर होगा, इसलिए कि इसकी बुक है, बटरैम की बुक है डेटा स्ट्रक्चर की. तो अगर ये बटरैम की वैल्यू से हमेशा डेटा स्ट्रक्चर डिटरमिन हो रहा है, यानी इस टेबल में दोबारा बटरैम आता फिर डेटा स्ट्रक्चर आता फिर बटरैम आता फिर डेटा स्ट्रक्चर आता, आ सकता है. It means that will be true. However, teacher employee codes ये मुख्तलिफ हो सकता है ना, जैसे मेरे डिपार्टमेंट में भी है, हो सकता है मैं भी डेटाबेस पढ़ा रहा हूँ, कोई और टीचर भी डेटाबेस पढ़ा रहा है, हो सकता है, ये भी हो सकता है. और इसके अलावा लेट सपोज मैं डिपार्टमेंट में पढ़ा रहा हूँ तो मैं AI भी पढ़ा रहा हूँ, डेटाबेस भी पढ़ा रहा हूँ. तो मेरा जैसे यहाँ पर है स्मिथ एक दफा डेटा स्ट्रक्चर पढ़ा रहा है, स्मिथ एक दफा डेटा मैनेजमेंट पढ़ा रहा है, तो ये डिपेंडेंसी फंक्शनल डिपेंडेंसी तो होल्ड ही नहीं हो रही. फंक्शनल डिपेंडेंसी तो ये होती कि अगर स्मिथ का नाम यहाँ है, डेटा स्ट्रक्चर यहाँ है, यहाँ दोबारा डेटा स्ट्रक्चर होता, तब मैं ये कहता कि हाँ यहाँ फंक्शनल डिपेंडेंसी. यहाँ पर ये वाली फंक्शनल डिपेंडेंसी होल्ड नहीं हो रही है. इसी तरह से टीचर और टेक्स्ट ये भी नहीं हो रही है, इसलिए कि स्मिथ टीचर है वो बार्ट्रेम का टेक्स्ट भी पढ़ा रहा है, स्मिथ टीचर है वो मार्टिन का भी पढ़ा रहा है. तो ये तो अलग अलग वैल्यूज आ रही है ना, यहाँ भी फंक्शनल डिपेंडेंसी होल्ड नहीं कर रही. तो अगर टेबल में से वैल्यूज में से चेक करनी हो तो हम वैल्यूज में से ऐसे चेक कर सकते हैं. किसको हम कैसे चेक कर सकते हैं? इस तरीके से जैसे इस टेबल में चेक हुआ है, हम डिपेंडेंसी को देख सकते हैं. और अगर इस टेबल में देखना हो ऐसे भी देख सकते हैं. मेरे पास रिलेशन है ए बी सी डी, कितने एट्रीब्यूट है इसके? 4 एट्रीब्यूट्स हैं. और मुझे देखना है कि इसमें एफडी एग्जिस्ट करती है या नहीं. चले मैं ये चेक करना चाहता हूं कि इसमें ए एम्प्लॉइज बी एग्जिस्ट करता है या नहीं, तो मुझे क्या देखना होगा? A1 एक दफा ये B1 डिटरमिन कर रहा है, एक दफा B2. इसका मतलब है A1 एरो B1 ट्रू, A एरो B ट्रू नहीं है, A एरो B यहां पे ट्रू नहीं हो रहा, सही है. अब इसमें आ जाओ, B एरो C को चेक करते हैं, B डिटरमिन C करता है या नहीं करता. तो यहां B1 आ रहा है, ये C1 कर रहा है, यहां B2 आ रहा है, ये C2 कर रहा है. हां ये B2 आ रहा है, ये C2 कर रहा है, ये कर रहा है, B एरो C ये ट्रू हो रहा है. इसी तरह से तुम चेक कर सकते हो क्या सी एरो डी. तो ये घर में आपने चेक करना है कि सारे रिलेशन चेक करने हैं कि ए एरो बी ट्रू है या नहीं, बी एरो सी ट्रू है या नहीं, सी एरो डी ट्रू है या नहीं, डी एरो सी ट्रू है या नहीं, सी एरो बी, इसके जितने कॉम्बिनेशन बनते हैं इनको चेक करें और फिर मुझे नेक्स्ट टाइम अपने ईमेल पे या मुझे बताइएगा कि इसमें कौन कौन सी डिपेंडेंसीज एग्जिस्ट कर रही है, कौन सी ट्रू है कौन सी नहीं ट्रू है. थैंक
and now we move toward the normal form based on the primary keys. अब ये हमने पढ़ लिया normalization क्या है, the process of decomposing the relation which is a bad relation जिसमें anomaly है, और जब भी हम इसको break करेंगे we'll break it into their attributes and smaller relations. So every time if there is any anomaly in the relation will break into two or more relation. Okay. So and how we can apply it by using the normal form. So normal forms are as defined over here, the first normal form, second normal form, and third normal form is. मैं डायरेक्टली अब उस पर आ जाता हूँ क्योंकि ये सारी बातें हमने डिस्कस कर ली है, मैं इसको वो कर रहा हूँ. फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म, फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म मीन्स बड़ा सिंपल है, फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म बहुत सिंपल है. फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म मीन्स दैट इफ एनी रिलेशन फुलफिल्स द प्रॉपर्टीज ऑफ अ रिलेशन देन इट इज कंसिडर्ड टू बी इन द फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म. अगर उसमें कंपोजिट एट्रीब्यूट नहीं है, मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट तो अलाउ ही नहीं करेगा, इसलिए कि जो रिलेशन की डेफिनेशन है उसमें मल्टी वैल्यू आ ही नहीं सकती, नेस्टिंग भी अलाउ नहीं है, ठीक है. और कंपोजिट एट्रीब्यूट्स अगर नहीं है तो वो क्या वो रिलेशन फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म में कहलाता है. आपको याद है हमने रिलेशन की डेफिनेशन पढ़ी थी कि रिकॉर्ड विल बी रिप्रेजेंटेड इन द टेबल, कॉलम्स आर अनऑर्डर्ड, रोज आर अनऑर्डर्ड, कॉलम्स मे टेक नल वैल्यूज, एंड द एवरी रिकॉर्ड कैन बी डिस्टिंग्विशेबल, कैन बी यूनिकली आइडेंटिफाइड. ये सारी चीजें हमने पढ़ी थी ना, तो ये सारी चीजें अगर होल्ड करती हैं किसी भी रिलेशन में तो मल्टी वैल्यू को अलाउ नहीं करेगा ये. अगर मल्टी वैल्यू डाल दी आपने तो इसका मतलब है जो बेसिक डेफिनेशन है एटॉमिसिटी की वो वायलेट हो रही है. सो दैट कैन नॉट बी कंसीडर्ड एज वेल. सो इफ द बेसिक प्रॉपर्टीज आर बीइंग वायलेटेड इट मीन द रिलेशन इज इन फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म, ठीक है. एंड यू कैन सी हियर दैट डिपार्टमेंट, लेट्स सपोज department name, department number, department SSN, manager SSN, and locations are there. So you can see here in the location it is written Blair, Sugar Land, and Houston. Can we do this? No, we cannot do this because these represent the multiple values, and multiple values are not allowed. So what we have to do is we have to make the relation in this way, that department number is this. Manager, one time we can write the location this, other record we can write the other location, and then we can have the other location. So in this way the key will be department number and department location. So here you what you have you did is that you have normalized the relation, theek hai. And now come to the second normal form. Second normal form is applied whenever you have composite primary key attribute. अगर सिंगल एट्रीब्यूट बेस्ड प्राइमरी की है तो फिर सेकंड नॉर्मल फॉर्म हमें अप्लाई नहीं करते, फिर हम थर्ड नॉर्मल फॉर्म को चेक करते हैं. लेकिन अगर किसी भी टेबल में कंपोजिट की है, कंपोजिट की क्या मतलब, ये होता है दो या दो से ज्यादा एट्रीब्यूट में मिलके की बनी हुई है, तो हमेशा याद रखिएगा उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहते हैं उसको उस पर हम अप्लाई कर सकते हैं सेकंड नॉर्मल फॉर्म, ठीक है. सो अगर आप लिखना चाहें तो लिख लें, डेफिनेशन ये है सेकंड नॉर्मल फॉर्म की, अ रिलेशन इज इन सेकंड नॉर्मल फॉर्म इफ इट इज इन द फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म एंड इफ इट फुलफिल्स इफ ऑल द नॉन की एट्रीब्यूट्स मस्ट बी फुली फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन द प्राइमरी की. फुली फंक्शनली डिपेंडेंट का मतलब ये होता है कि जितने भी नॉन की एट्रीब्यूट्स हैं वो पूरी की पे डिपेंड करे, पार्ट ऑफ द की पे डिपेंड ना करे. यानी अगर दो एट्रीब्यूट से मिलके की बनी हुई है तो ऐसा ना हो कि कोई एट्रीब्यूट एक एट्रीब्यूट से डिटरमिन हो रहा है, दोनों से नहीं हो रहा. तो अगर दोनों से नहीं हो रहा इट मींस दैट इज वायलेटिंग द सेकंड नॉर्मल फॉर्म. अ रिलेशन इज इन सेकंड नॉर्मल फॉर्म एट एवरी नॉन प्राइम एट्रीब्यूट कह लें या नॉन की एट्रीब्यूट्स कह लें, इन ए इन आर इज फुली फंक्शनली डिपेंडेंट ऑन द प्राइमरी की. हियर यू कैन सी द एग्जांपल, हियर वी हैव द एसएसएन नंबर एंड द पी नंबर. And ours e name, p name, and p locations are non-key attributes. So here these are the non-key attribute that is the key, which is combinational. So our is dependent on both, but e name is only dependent on SSN. So it is violating the second normal form. P name only dependent on p number, violating the second normal form. So it means this relation is not in the second normal form. So we have to break the relation. So how we break it? So our dependent on both, so we keep ours with these two. E name dependent on SSN, so we
make a separate table, and SSN is the key, and ename will come over here. And P number, P name, and P locations are dependent on P number, so we put it in the separate relation. So actually, instead of this relation, now we have these three relations, that is EP1, EP2, and EP3. So when we apply the second normal form, the relation is decomposed into three relations, that is called EP1, EP2, and EP3. In the third normal form, we check the transitive dependency. Transitive dependency means that, let's suppose if there are three attributes, X, Y, and Z. So X functionally determines Y, but Y functionally determines Z, and Z functionally determines A. So that is called transitive dependency. That is called transitive. यानी अगर मैं ये कहूँ कि एक value दूसरी value पे depend करती है और वो जो दूसरी value है वो किसी और value पे depend करती है और अगली किसी और से करती है, तो इसमें क्या आ गया? Transition आ गई. That is called transitive functional dependency. Let's see the example. But remember, whenever you check the third normal form, it must be a relation in the third normal form if it is in the second normal form, and the non-key attribute in A is transitively dependent on the primary key, or transitive dependency hogi, jaise ke is example mein hum dekhte hain. Sorry. मैं पीछे एक एग्जांपल ले लेता हूं ताकि उससे मैं आपको बता दूं. जैसे मिसाल के तौर पे ये एग्जांपल है. इस एग्जांपल को देख रहे हैं आप. इसमें क्या हो रहा है कि आप प्रॉपर्टी आईडी से डिटरमिन कर रहे हैं कंट्री नेम, और कंट्री नेम से आप डिटरमिन कर रहे हैं एरिया. तो ये क्या हो गया? ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी हो गई ना, बिकॉज ये इससे डिटरमिन हो रहा है लेकिन ये इससे डिटरमिन हो रहा है. दैट इज कॉल्ड ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी. And similarly, here you can see other examples as well, that the price is determined by area, and area is determined by, you can see here, area is determined by lot number or country name. So ye transitive, agar transitive dependencies hain, inko bhi hume todna padega. Jaise yahan tod diya hai, property ID, country name, lot number, area and price, decompose kar diya. Similarly, county name and tax, so on and so forth. तो यहाँ पर क्या किया है? इनको ब्रेक कर दिया रिलेशन को. तो अब मेरे पास कितने टेबल बन गए? एक ये वाला टेबल काउंटी नेम एंड टैक्स, एक आ गया एरिया एंड प्राइस, और ये वाला बन गया प्रॉपर्टी आईडी काउंटी नेम और लॉट नंबर एंड एरिया. सो इन दैट वे व्हाट यू डिड इज यू ब्रेक द रिलेशन. दैट इज कॉल्ड द कॉन्सेप्ट ऑफ थर्ड नॉर्मल फॉर्म. ठीक है, तो यहाँ पर मैं अपने डिस्कशन को खत्म कर रहा हूँ. और आप जो हैं, ये जब ये नॉर्मल फॉर्म्स पढ़ें तो आपने आगे वाली नॉर्मल फॉर्म भी पढ़नी है, लेकिन अब मेरे पास टाइम लिमिटेड है तो मैं इसको यहाँ पर वाइंड अप कर रहा हूँ. नॉर्मलाइजेशन का कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझा दिया, क्या है, क्यों ज़रूरी है, नॉर्मल फॉर्म्स कैसे अप्लाई होती हैं, अगर टेबल दिया हो तो उससे हम नॉर्मल फॉर्म कैसे डिटर्मिन करते हैं, अगर इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं तो उनमें डिपेंडेंसीज को कैसे डिटर्मिन करते हैं. एनी क्वेरी क्विकली लेट मी नो. सर एंड हो गया बस. अच्छा, अब बात सुन लें. यहाँ तक हमने अपने टॉपिक कंप्लीट कर लिए. मैं इन तमाम टॉपिक्स की जो मैंने आपसे डिस्कस किए थे, चाहे वो क्लासरूम में किए थे या ऑनलाइन में किए थे, वो सारे टॉपिक्स मैं आपको लिस्ट करके ना शेयर कर दूंगा. जी सर, कर दीजिएगा प्लीज. ठीक है, नंबर एक. नंबर टू, आपको थॉरली चैप्टर्स पढ़ने पड़ेंगे, वरना आपको प्रॉब्लम होगी. चैप्टर से आपने गो थ्रू करना है और जो प्रॉब्लम्स है उनको अटेम्प्ट करना है. जो मैं आपका एग्जाम लूंगा वो एग्जाम आपका तकरीबन जो है ना 60 मार्क्स का होगा. 60 मार्क्स का मैं आपका एग्जाम लूंगा, और जो मैंने आपको असाइनमेंट्स दी थी वो 20 मार्क्स की हैं. सुन रहे हैं सर? लैब के जो प्रोजेक्ट्स वगैरह हैं वो सब 20 मार्क्स टोटल.